দুদিন বিশ্রামের পর ফের উত্তরবঙ্গে রাহুল গান্ধী ভারত জোড়ো ন্যায়যাত্রায় অংশ নিতেই বঙ্গ সফরে সোনিয়া তনয় জলপাইগুড়িতে ঠাসা কর্মসূচি সেরে আজই রওনা শিলিগুড়িতে সেখানে পদযাত্রা প্রকাশ্য সভায় প্রধান বক্তা কংগ্রেস সাংসদ রাহুল সে কি দেশ কো নফরাত সে হিংসাতে ফায়দা নেই ওটা अगर कोई भी हिंदुस्तानी शांति से आंख बंद करके अपने आप से पूछे कि नफरत से हिंसा से मेरा फायदा होता है या देश का फायदा होता है उसको अंदर से ही जवाब मिलेगा कि नफरत से हिंसा से किसी को कुछ फायदा नहीं होता है मगर मगर हमें देखने को मिल रहा है कि आस्ते आस्ते ये जो मोहब्बत का देश है इसमें आस्ते आस्ते से नफरत फैलती जा रही है इसका कारण है अगर आप किसी भी युवा से पूछो कि आप पढ़ाई करने के बाद क्या करना चाहते हो तो सारे के सारे युवा आपको कहेंगे मैं जॉब करना चाहता हूँ मैं रोजगार चाहता हूँ मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ मैं लॉयर बनना चाहता हूँ मगर देश की सच्चाई है कि आज हिंदुस्तान में अगर हमारे रोजगार चाहिए तो उनको रोजगार नहीं मिल सकता है रविवार दोपहर जलपाईगुड़ी शहर पीडब्ल्यू डी मोड़ शुरू राहुल गांधी भारत जोड़ो न्याय यात्रा ব্রেনিয়াক হেরিটেজ স্কুল সরিষা মহিলা বিশ্ববিদ্যালয়ের বিপরীতে কদমতলা চক পর্যন্ত পদযাত্রা শেষে বাসে শিলিগুড়িতে রওনা কংগ্রেস সাংসদের রিসর্ট বালুচর পাতিবুনিয়া নামখানা বিকেলে শিলিগুড়িতেও এক পর্বে চলবে পদযাত্রা শিলিগুড়ি থানার মোড় থেকে শুরু হয় রাহুল গান্ধীর পদযাত্রা তারপর প্রকাশ্য জনসভা সামাজিক ন্যায় কী বাত করার চাতা आप देखें तो जो हमारे आदिवासी भाई हैं दलित भाई हैं पिछड़े वर्ग के भाई हैं बहने हैं उनके लिए देश में दरवाजे बंद हैं। तो इसके बारे में भी हमें सोचना है कि कमजोर से कमजोर व्यक्ति उसको भी लगे इस मेरी रक्षा करता है उसको भी लगे कि अगर मुझे डर लगता है तो मेरा देश मेरी सरकार भैया माइक तो उसको भी लगे कि मेरा देश, भाई मेरी रक्षा करते हैं জলপাইগুড়িতে এদিন রাহুল গান্ধীর ভারত জোড়ো ন্যায় যাত্রাকে ঘিরে কংগ্রেস কান ইলেকট্রিক সরারার দক্ষিণ চব্বিশ পরগনা কর্মী সমর্থকদের উৎসাহ উদ্দীপনা তুঙ্গে ব্যুরো রিপোর্ট জেলার বার্তা সুর ভবন বাদ্যযন্ত্রের বিশ্বস্ত প্রতিষ্ঠান ডায়মন্ড হারবার